कैसे हैं आप? ठीक है। क्या नाम हो गया? मेरा सर खाली। नागेश्वर ठाकुर। मैंने आपका एक वीडियो देखा एक चैनल में, मेरे दोस्त के चैनल में। हाँ हाँ आप हेड मसाज कर रहे थे, हाँ कर रहे हैं। मुझे बहुत अच्छा लगा वो। तो इस करके मैं भी काफ़ी दिनों से चाह रहा था कि आपके पास आऊँ। ठीक है, बहुत अच्छा है। सब मुझे मसाज करना अच्छा लगता है और कई लोगों को देखना अच्छा लगता है। हाँ, अच्छा लगता है यहाँ। तो एक अच्छा वाला हेड मसाज आप दीजिए। ये दुकान आपका गोविंदपुर में है। किस नाम से शॉप है ये? हैं? किस नाम से है ये? मेरे नाम से। वही नागेश्वर हेयर कटिंग। हाँ, ओके, वेरी गुड। एक हेड मसाज का कितना लेते हैं आप? लेते हैं जैसा फिर भी एक आम आदमी आता है तो कितना लेते हैं? हम 50-60 रुपया हाँ, मिलेगा। हम जो देंगे वो अलग होगा, लेकिन 50-60 रुपये लेते हैं। हाँ। और एक शेविंग का कितना लेते हैं जो शेव करके? 40 रुपये। 40 रुपये। हेयर कट का? ये करके 60 रुपये। बहुत अच्छा। स्टाइल वाला उसका भी? स्टाइल वाला और नॉर्मल सबका 60? हाँ सर। चलिए, थैंक यू। स्टार्ट करें। हाँ।
गर्मी लग रहा है अंकल, हाँ गर्मी लग रहा है। हाँ क्या बंद कर सब कर दीजिए।
थैंक यू, धन्यवाद, बहुत अच्छा लगा आपका। Guys, old school barber shop has its own importance. You have to compromise few things because these shops are situated in the streets, so you will get a little traffic noise, but you will get a good massage, good relaxation, and again this massage really make me so energized. बहुत मज़ा आया आपसे मसाज करके, है ना? और जैसे मैंने वीडियो में देखा था उससे ज़्यादा मुझे मसाज को एक्सपीरियंस करने में मज़ा आया, हाँ। स्पेशली मेरा ये पोर्शन, बिकॉज अभी लास्ट में अभी ठंड बहुत ज़्यादा हो गई है, हाँ, बहुत ठंड है ना? है। तो सुबह सुबह मैं निकला था तो आज तो कैप नहीं पहना था मैंने, तो मेरे ये पोर्शन में काफ़ी पेन था। हाँ, सर। और आपका स्पेशली ये आईब्रो वाला मसाज जो है ना, हाँ, ये लोग दर्द करता है। हाँ, ये तो आपने ये जो किया उससे अभी मैं बहुत अच्छा फील कर रहा हूँ, आराम लगे। मैं बहुत आराम कर, रिलैक्स होना जरूरी है। हाँ हाँ, बहुत जरूरी है। ये अच्छा है। चलिए, आइए। ये मेरी तरफ से आपके लिए बहुत अच्छा किए। हाँ जो भी इनसे मसाज लेने आए थोड़ा ऐसा पे करे कि अंकल अप्रिशिएट हो। हाँ, खुश होना चाहिए। आप भी खुश होइए। आप खुश है ना? हाँ, खुश है, एकदम खुश है।